और सबके लाइव में जाइएगा, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, सबके लाइव में जाइए। देखिए आपका 1K हो जाएगा, जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो 1K भी आपका। प्रहलाद भाई कैसे कर लिए है इतना, ये भगवान। हे भगवान, खुश रहो। चंचल कहाँ हो? जितेंद्र भैया मेरा पुराना वाला आईडी का वॉच टाइम पूरा हुआ था। हाँ तो जाइए ना, डिलीट कर दीजिए उसको। अक्षय भैया ये डिलीट कैसे कर ले? मेरा तो बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं, कम पढ़ते हैं। हे भगवान रानिया, कहाँ कम पढ़ता हूँ, सबका पढ़ रहा हूँ। अक्षय भैया क्या हुआ आपको? कुछ नहीं, अक्षय भैया को क्या होगा? लेकिन कुछ तो नहीं हुआ। प्रहलाद भैया फेस लाइव बंद नहीं करना, फेस लाइव चलाते हो ना अभी, चलाते रहना। फेस लाइव बंद नहीं करना, फेस लाइव चलाते रहना। हे भगवान, मेरा इंस्टा आईडी ले लिया आपने? हाँ ले लिया, महतो 97। कैसे आंख पे लगा है भैया? क्या? कहाँ कुछ लगा है? हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा प्रहलाद भैया, तभी तो मैं बोला हूँ सबका नोटिफिकेशन ऑन रखिए। 2-3 घंटा सबके लाइव में दौड़िए। मेरा सब्सक्राइबर क्यों घट रहा है जितेंद्र भैया? पूजा जी राधे राधे, बढ़िया है, अपना बताइए कैसे हैं? लाइक भाई कैसे हो? घटने दो, चंचल आगे बढ़ेंगे भी। बहुत घट गया उस दिन, पता है मेरा इंस्टा आईडी लोगों ने ले लिया है, नहीं लिया है। अंजू दीदी बोल रही थी अक्षय भैया है। पूजा जी कैसे हैं? खाना पीना खा लिए? अक्षय भैया रिटर्न कर दो, अक्षय भैया रिटर्न कर दीजिएगा प्रहलाद भैया को। प्लीज ज्वाइन मी। हाँ बंद करने टाइम में। अजय जी, पूजा जी, अक्षय भैया कम से कम 20 से ऊपर घट गया है। कर दूंगा रिटर्न, हाँ कर दीजिएगा। आपका हुआ? हाँ दोबारा का तैयारी है। आज पूजा जी दोबारा का तैयारी है, बस दोबारा ही नंबर में है। क्यों अतुल भैया? ये देखिए अतुल भाई का नहीं घटा है। अतुल भाई का कितना हो गया? 60 हो गया, खींच खींच के। पूजा जी प्लीज रिटर्न कर दो, पूजा जी रिटर्न कर दीजिएगा प्रहलाद भैया को। मेरा स्टडी जितेंद्र भैया ले लिया है, नहीं लिया है? हे भगवान, ले लिया ले लिया ले लिया ले लिया राजू भाई, मैं ले लिया, मैं ले लिया। कोई ज्वाइन मत करना, रिटर्न नहीं करेंगे हम, करना पड़ेगा। पूजा जी रिटर्न कर दीजिएगा प्रहलाद भाई को। हो जाएगा प्रहलाद भाई, टेंशन ना लो, ठीक है? मैं बहुत आईडी बता दूंगा, सबके लाइव में जाना ना। 1K क्या है, 1K से भी ऊपर हो जाएगा 10 दिन के अंदर अंदर में। बताइए क्या इंस्टा आईडी है? महतो 97। महतो 97 आप ही का आईडी है ना? कंचन दीदी आ गए दोबारा से, अब बंद कर रहे कंचन दीदी। कंचन दीदी नमस्ते। हे भगवान, रानिया ऊपर में रहते रहते सस्ते सस्ते नमस्ते करके आ गई। अक्षय भैया आईडी का ज्वाइनिंग कर रहे हैं। अक्षय भैया इस आईडी को क्यों नहीं रिटर्न कर रहे हैं? मेरा इंस्टा आईडी पर भेज देना जितेंद्र भाई, ठीक है? ठीक है भेज दूंगा। राजू भैया रिटर्न कर दीजिएगा। प्रहलाद रिटर्न हो गया, राजू भैया रिटर्न कर दीजिएगा। इंस्टा आईडी का नाम है महतो 90, मिस महतो 97। हाँ ठीक है ठीक है। प्रहलाद भाई हमने रिटर्न कर दिया है, चेक कर लो। प्रहलाद भैया चेक कर, रिटर्न कर दिया है। अतुल भाई रोने लगा, ये भगवान। अतुल भैया खूब मजा ले रहे हो ना, 60 कर लिए हो एक दिन में। हाँ रानी कंचन दीदी खाना खा लिए? पूजा जी चेक कर लीजिए, रिटर्न कर। पूजा जी आप रिटर्न कर दीजिए, पूजा जी रिटर्न कर